स्वागत करेक्शन तो सांग मैंने आज गाँव को जाती मो रूम एका रहा पड़ो बस तो बस रे 2.5 घंटा 3 घंटा समय लगे तो स्टेशन को आम जीव बर्तमान आम ट्राफिक पहुँची ट्राफिक अच्छी भिड़ देखिपारे आप ट्राफिक भिड़ अच्छी तो मो रूम रे एका रहा पड़ो निजे रोसे करजे खाई ड्यूटी जावा तो ये भाउजा आसी सब कर तो ये सब मुझे करा पड़े तो से केमी करी कौन करी कि भावी पार ट्रेन अच्छी 1:40 समय ट्राफिक जो भी अच्छी से ट्राफिक देखिए आम टाइम तो फिर भी आम जावाक ट्राए करमर 1:40 की ट्रेन अच्छी तो ये बर्तमान आम ट्राफिक पहुँच जाए बहुत ट्राफिक अच्छी तो बस रे ही लगभग 3 घंटा लगे जहाँ जना पड़ू सांग मैंने आपण मैंने देखिपे आम मार्थाली पर्यंत आसरी आम लोकेशन ठू 1 घंटा दूर तो मार्थाली गोटे बड़ सिटी बेंगलोर भर तो मार्थाली लोकेशन आम आसरी तो एठू पुणी आउ घंटा लगे तो सिटी तो बहुत गहली हुए तो ट्राफिक बहुत अच्छी तो आमको जीवाक 3 घंटा समय लगे मो जहाँ जना पड़ी तो 3 घंटा समय लगे मोर डाउट हो मैंने फाइनाली आम आस पहुँची जाइए मजेस्टिक बस स्टैंड तो बस स्टैंड मजेस्टिक बस स्टैंड पाखे ही रेलवे स्टेशन तो आम रेलवे स्टेशन को जीवु तो बस स्टैंड आम पहुँची जाइए तो आमर आहरी आम पाखे 1 आवर टाइम अच्छे तो 1 घंटा भर आम रेलवे स्टेशन से पाखे ही रेलवे स्टेशन को आम चली जाऊँ रेलवे स्टेशन गलापर तो सांग मैंने फाइनाली आम आस पहुँची जाइए रेलवे स्टेशन रे आम सीट खोजिकी आम सीट रे आम लगेज सब आम रखीदेचु तो लगेज रखिकी आम ट्रेन छाड़नी तो मु बाहर भी बसची ट्रेन छाड़ा पल तो देखा आपड़ आमर सीट 2टा सीट आम लगेज आम रखीदेचु बर्तमान तो ये टाइम है तो लोक एते आसी ना तो सीट 1 आवर टाइम अच्छे तो सब लोग आसवे आसला फुल ट्रेन छाड़ 1:40 तो ये सीट गुड़ा खाली अच्छी तो मुझे भितर बस जाइए ट्रेन भितर भाई भाउज मो सहित कथा हो स्टेशन में सब बेले बहुत भीड़ लगी रही आपने देखिए भीड़ अच्छी तो ये बर्तमान बहुत सारा ट्रेन यू बाहर तो बेंगलोर बड़ स्टेशन कह मेजेस्टिक स्टेशन गोटे तो बेंगलोर रे 3टा स्टेशन अच्छी कैंट सेंट्रल मेजेस्टिक तो मेजेस्टिक ये स्टेशन बहुत बड़ स्टेशन तो सब लोग सब जगह को जावाक यही स्टेशन को आसी था तो भाई भाउज पलि मुझे रूम को जीवी हेरी तो गले मोर ड्यूटी अच्छी संध्या 6टा को मोर कैब अच्छी तो संध्या 6टा को मुझे ड्यूटी जावाक पड़ो तो सांग मैंने मुझे आपन को बेंगलोर सिटी दृश्य देखा
बहुत सुंदर सिटी अटे। तो देखा भी मस्त लगुच। तो सिटी मुझे देखा देखिए आपण सांग मैंने सिटी बहुत ट्राफिक लग रही है। आप देखिए बहुत ट्राफिक भीड़ रही बहुत जगह बहुत ट्राफिक लगी था। तो सिटी मानक सब सिटी मानक ट्राफिक लग रही है। तो सांग मैंने बेंगलोर सिटी केमी लगे वीडियो केमी लगे आपण कमेंट निश्चय दिंतु। तो आज ये तो नेक्स्ट वीडियो देखा रोचे सांग मैंने जय जगन्नाथ।